अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं, क्या आप जानते हैं? इस वीडियो में हम आपको इसके पीछे की साइंस बताएंगे। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। हमें हिचकियाँ हमारे पेट में मौजूद डायफ्राम मसल की वजह से आती हैं। डायफ्राम एक गुंबद यानी डोमनुमा मसल होता है जो हमारे फेफड़ों और मैदे के दरमियान मौजूद होता है और नॉर्मली अच्छी तरह काम कर रहा होता है। जब हम सांस लेते हैं तो डायफ्राम सिकुड़ जाता है, जिसकी वजह से हमारे लंग्स फूल जाते हैं। इसके जरिए हवा नाक और मुंह के जरिए लंग्स में दाखिल होती है। इस प्रोसेस को इनहेलेशन कहा जाता है। हम सांस बाहर निकालते हैं तो डायफ्राम रिलैक्स कर जाता है और लंग्स सिकुड़ जाते हैं और हवा हमारे लंग्स से बाहर निकल जाती है। इस प्रोसेस को एक्सहेलेशन कहा जाता है। मगर बाज़ औक़ात ये कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन प्रॉपर्ली नहीं होती और ऐसा ज़्यादातर बेढंगी खुराक खाने और सॉफ्ट ड्रिंक के ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से होता है। जब हम बहुत ओवर ईटिंग कर लेते हैं तो हमारा मैदा फूल जाता है, जिसकी वजह से डायफ्राम में डिस्कम्फर्ट पैदा होती है और डायफ्राम इरेगुलर कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन शुरू कर देता है। इस इरेगुलर कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की वजह से हमारे हलक में हवा दाखिल होती है और वोकल कॉर्ड से टकराती है, जिसकी वजह से हिचकी की आवाज़ पैदा होती है। याद रखें, हिचकी कभी कभी इमोशनल स्ट्रेस की वजह से भी होती है, मगर इस पर हम किसी दूसरी वीडियो में बात करेंगे। उम्मीद करती हूँ मेरी इस वीडियो से आपको आगाही मिली होगी। इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। शुक्रिया।